हाय अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बादिल जफर। आज मैं दिखाने वाले हूँ छोटे बकरियों का गोफा। कुछ कुछ बड़े, एक ही बड़ा जमना पड़े। चलो दिखाते। नदीब भाई जरा धीरे से चल दो ना। देखो एक शेर है, इसका नाम देखो यहाँ पे भी है, दिखता है। गुडली गुडली मेरी गुडली देखो, नुको को खोलने लो है। देखो और मारते हैं। चलो अभी और दिखाओ। गेम वाला लाइक करना। हाय गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज सब्सक्राइब करना। पार्टी प्राइस लगाना।